काश पहले पता होता। देखिए मिक्सी जार कितना गंदा रहता है, उसे साफ़ करने के लिए पुराना दवाई का जो पैकेट रहता है वो ले लीजिए, उसमें छोटा छोटा कट कर दीजिए। कट करने के बाद क्या कीजिए, मैंने सारा का छोटा छोटा कट करके उसको मैंने कट कर दीजिए। उसके बाद जो ये गंदा जो रहता है उसको मैंने साफ़ करने के लिए, उसका गंध भी जो रहता है वो भी साफ़ हो जाएगा, उसमें डाल दीजिए। उसके बाद क्या कीजिए, चाय पत्ती 1 चम्मच डाल दीजिए, 1 चम्मच नमक डाल दीजिए। नमक डालने के बाद क्या कीजिए, जो नींबू का जो रस गाड़ के जो बचता है ना, वो वाला उसमें कट करके उसमें डाल दीजिए। डालने के बाद क्या कीजिए, थोड़ा उसमें पानी डाल दीजिए। पानी डालने के बाद क्या कीजिए, उसको मैंने थोड़ी देर के लिए उसको चला दीजिए। चलाने के बाद जब चला दीजिएगा तो देखिएगा कितना अच्छा से वो साफ़ हो जाएगा। देखिए काला कालापन था वो भी साफ़ हो गया, और गंध वगैरह जो रहता है लहसुन प्याज का वो भी साफ़ हो जाता है। एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करें। बहुत अच्छा। ये टिप कैसा लगा आपको कमेंट में ज़रूर बताएं, फॉलो ज़रूर करें।